ਤੁਹਾਡੇ ਪਿਕਚਰਸ 'ਚ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਦਾ ਅੰਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਇੱਕ, ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਦਾਂ ਦੇ ਆਪ ਹੋ ਨਾ ਤੁਹਾਡੀ ਪਿਕਚਰਸ 'ਚ ਉਹ ਵਾਈਬਸ ਆਉਂਦੀਆਂ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਬਹੁਤ ਸਪਿਰਿਚੁਅਲ ਪਰਸਨ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਫੋਟੋਗ੍ਰਾਫੀ ਉਹ ਬਹੁਤ ਸੂਦਿੰਗ ਹੋਏਗੀ। ਸੋ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਰਿਫਲੈਕਟ ਕਰਦੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਪਿਕਚਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਕੰਮ ਤਾਂ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਜੀ, ਇਹਦੀ ਕੋਈ ਲਿਮਿਟ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਮੈਂ ਅੱਜ ਜਿੱਦਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਮੈਂ ਇਸ ਤੋਂ ਬਿਹਤਰ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੂੰਗੀ। ਇਹ ਤਾਂ ਇੱਕ ਲਾਈਫ ਲੌਂਗ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਹੈ ਨਾ, ਸਿੱਖਦੇ ਰਹਿਣਾ, ਵਧੀਆ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣਾ। ਪਰ ਇੱਕ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ 'ਚ ਇੱਕ ਹਿਊਮੈਲਿਟੀ ਹੈ ਨਾ, ਇੱਕ ਤੁਸੀਂ ਨਿਮਰਤਾ ਰੱਖਦੇ ਹੋ, ਹੰਬਲਨੈਸ ਰੱਖਦੇ ਹੋ, ਉਹ ਚੀਜ਼ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਡਾਊਨ ਟੂ ਅਰਥ ਰਹਿਣਾ। ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡਾ ਕਰਾਫਟ ਫਿਰ ਕਦੇ ਬੋਦਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਕੋਈ ਕਪਲ ਸੀਗੇ ਮੇਰੇ, ਰਹਿ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਕਲਾਇੰਟ, ਅਤੇ ਉਹ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਮਿਲੇ ਸ਼ੂਟ 'ਤੇ, ਅਰੇਂਜ ਮੈਰਿਜ ਸੀਗੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ। ਅਤੇ ਮੈਮ ਨੇ ਸ਼ੂਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਨੂੰ ਪਰਸਨਲੀ ਕਿਹਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਰਨ ਆਈ ਲਿਟਰਲੀ ਫੈਲਟ ਇਨ ਲਵ ਵਿਦ ਹਿਮ ਡਿਊਰਿੰਗ ਦ ਸ਼ੂਟ। ਸੋ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਬੜੀ ਟੱਚ ਕੀਤੀ ਹੈ ਨਾ, ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ 'ਚ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਇੱਕ ਹੁਨਰ ਹੀ ਕਹਿ ਲਓ ਹੈ ਨਾ, ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਕੰਫਰਟੇਬਲ ਫੀਲ ਕਰਾਇਆ, ਜੋ ਸਪੇਸ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਉਹ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਇੰਨਾ ਵਧੀਆ ਜੈਲਪ ਕੀਤੇ। ਮੇਰੇ ਮੰਮਾ ਨਾ ਬੜਾ ਡਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਇਹਨੇ ਫੋਟੋਗ੍ਰਾਫੀ ਚੂਜ਼ ਤਾਂ ਕਰ ਲਈ ਹੈ ਨਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਸੁਸਾਇਟੀ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਰਿਸ਼ਤੇ ਦੇ ਹੀ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਮੰਮਾ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਕਹਿਣਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੰਮਾ ਕਿ ਅਗਰ ਮੇਰੇ ਲਈ ਕੁਛ ਵੱਡਾ ਚੂਜ਼ ਕੀਤਾ ਨਾ ਰੱਬ ਨੇ, ਸੋਚਿਆ ਹੋਇਆ, ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਪਾਰਟਨਰ ਵੀ ਉੱਦਾਂ ਦਾ ਹੀ ਮਿਲੂਗਾ। ਤਾਂ ਕੁਦਰਤੀ ਇਹ ਮੇਰੀ ਲਾਈਫ 'ਚ ਆਏ ਹੈ ਨਾ। ਸਤਨਾਮ ਸਿੰਘ ਮੇਰੇ ਹਸਬੈਂਡ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਫੀਲਡ ਤੋਂ ਹੀ ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਬਹੁਤ ਨਾਮੀ ਫੋਟੋਗ੍ਰਾਫਰ ਵੀ ਨੇ, ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਵੀ ਨੇ। ਜਿੱਥੇ ਮੈਨੂੰ ਕਦੇ ਨੈਗੇਟਿਵਿਟੀ ਫੀਲ ਵੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੀ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਤੋਂ ਦੂਰ ਕਰ ਲੈਂਦੀ ਹਾਂ, ਹੈ ਨਾ। ਜਾਂ ਮੈਨੂੰ ਕਈ ਵਾਰ ਹੁੰਦਾ, ਮੈਂ ਫੋਨ ਕਾਲਸ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਹੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜੱਜ ਕਰਦੀ ਹਾਂ, ਕਿ ਅਗਰ ਮੈਨੂੰ ਕਿਤੇ ਇਹ ਲੱਗੇ ਕਿ ਇਹ ਪਰਸਨ ਨੂੰ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਜਾਂ ਇਹ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਰਿਸਪੈਕਟ ਉਹ ਨਹੀਂ ਮਿਲੂਗੀ ਜੋ ਮੈਂ ਡਿਜ਼ਰਵ ਕਰਦੀ ਹਾਂ, ਜਾਂ ਜੋ ਮੈਂ ਐਕਸਪੈਕਟ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਕਲਾਇੰਟਸ ਤੋਂ, ਕਿ ਉਹ ਸਾਡਾ ਬੌਂਡ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬਣ ਪਾਉਣਾ। ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੇ ਲਈ ਸਿਰਫ ਪੈਸਾ ਨਹੀਂ ਸਭ ਕੁਝ, ਮੈਂ ਕੰਮ ਆਪਣੇ ਸ਼ੌਂਕ ਲਈ ਕਰਦੀ ਹਾਂ, ਹੈ ਨਾ। ਅਤੇ ਜੇ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਮਿਲੂਗੀ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਅਵੋਇਡ ਕਰਦੀ ਹਾਂ। ਲਾਈਕ ਆਈ ਸੇ ਕਿ ਆਈ ਐਮ ਬਿਜ਼ੀ, ਜਾਂ ਜਿਵੇਂ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਜੋ ਵੀ ਵਾਈਬਸ ਆਉਂਦੀਆਂ ਉੱਧਰੋਂ, ਮੈਂ ਉਸੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗਲੀ ਰਿਸਪੋਂਡ ਕਰਦੀ ਹਾਂ। ਤਾਂ ਉੱਦਾਂ ਦਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਟੱਚਵੁੱਡ ਹਜੇ ਤੱਕ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਕਾਕਾ ਸਰ ਆਪਣੇ ਨਾਮੀ ਸਿੰਗਰ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ, ਸ਼ਿਪਰਾ ਗੋਇਲ ਮੈਮ ਹੋ ਗਏ, ਨਿਸ਼ਾ ਬਾਨੋ ਮੈਮ ਹੋ ਗਏ, ਗੁਰਨਾਮ ਭੁੱਲਰ ਜੀ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਨੈਕਸਟ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ੂਟਸ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਲਾਈਨਡ ਅਪ ਨੇ, ਉਹ ਮੈਂ ਸਰਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਸੈਲੀਬ੍ਰਿਟੀਜ਼ ਨਾਲ, ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਪਲਾਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਕੁਛ ਨਵਾਂ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲੇਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਮੈਂ ਕਲਾਸਿਸ ਵੀ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ ਫੋਟੋਗ੍ਰਾਫੀ ਦੀਆਂ, ਅਤੇ ਜੇ ਅਗਰ ਕੋਈ ਉਹ ਫੀਸ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਵੀ ਉਹ ਕਰ ਪਾਉਂਦਾ, ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਲਰਨ ਵਿਦ ਕਿਰਨ ਦੀ ਫੋਟੋਗ੍ਰਾਫੀ ਨਾਮ ਤੋਂ ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ ਵੀ ਹੈ। ਉਸ 'ਤੇ ਮੈਂ ਜਿੰਨਾ ਕੰਟਰੀਬਿਊਟ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹਾਂ ਆਪਦੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ, ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਦੀ ਹਾਂ। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਅਤੇ ਉਹ 'ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੈਕ ਟੂ ਬੈਕ ਕੰਟੈਂਟ ਮਿਲਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਪੰਜਾਬ ਨਿਊਜ਼, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਖੁਸ਼ਬੂ ਸ਼ਰਮਾ। ਦੋਸਤੋ, ਜਦ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਨਾ ਕੁੜੀਆਂ ਦੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦੀ, ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸਵਾਲ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਸਿਰਫ ਪਰਿਵਾਰ ਵੱਲੋਂ ਨਹੀਂ, ਪਰਿਵਾਰ ਕਿਸੇ ਹੱਦ ਤੱਕ ਮੰਨ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਚੱਲ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰੋ, ਪਰ ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਦੋਸਤ ਮਿੱਤਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਵਿੱਚ ਉਹ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਭੇਜ ਰਹੇ ਹੋ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਕੁੜੀਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ ਮੈਂ। ਪਰ ਜਿੱਥੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਪੇਰੈਂਟਸ ਸਾਥ ਦੇ ਦੇਣ ਨਾ, ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਉਹਦੇ ਵਰਗੀ ਰੀਸ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਜੇ ਜਵਾਬ ਦੇਣ ਲੱਗ ਜਾਣ। ਤਾਂ ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਇਹ ਜ਼ਿਕਰ ਤਾਂ ਕੀਤਾ ਕਿਉਂਕਿ ਕਈ ਕੁੜੀਆਂ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਹਜੇ ਵੀ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਬੈਠੀਆਂ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ ਹੋਈ ਘਰਦਿਆਂ ਦੀ, ਅਤੇ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਦੇ ਇਹ ਕਹਿਣ 'ਤੇ, ਜਾਂ ਘਰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਸੁਸਾਇਟੀ ਦੇ ਡਰ ਤੋਂ ਕਿ ਲੋਕ ਕੀ ਕਹਿਣਗੇ, ਇਹ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਡਰ ਤੋਂ ਪਿੱਛੇ ਰਹਿ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਅਤੇ ਬਸ ਸੁਪਨੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮੋੜ ਲੈਂਦੀਆਂ ਨੇ ਉੱਥੇ। ਪਰ ਅੱਜ ਇੱਕ ਐਸੀ ਧੀ ਨਾਲ ਮਿਲਾਵਾਂਗੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਸੁਪਨੇ ਨੂੰ ਸਾਕਾਰ ਵੀ ਕੀਤਾ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਲਾਈਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਨੇ, ਸ਼ਾਰਟਸ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹੋਣਗੇ, ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਪਿਕਚਰਸ ਕਲਿੱਕ ਕਰਦੇ ਨੇ ਭੈਣ, ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀਆਂ ਫੋਟੋਜ਼ ਨੇ। ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਅਕਸਰ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਵਿਆਹ ਸ਼ਾਦੀ 'ਤੇ, ਮੁੰਡੇ ਹੀ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਫੋਟੋਗ੍ਰਾਫਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਬ੍ਰਾਈਡ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਵੀ ਕੰਫਰਟੇਬਲ ਨਹੀਂ ਫੀਲ ਕਰਦੀ ਸਮਟਾਈਮਸ। ਪਰ ਮੈਮ ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਸੁਣ ਕੇ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ, ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੁੜੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਅਤੇ ਕਿੱਦਾਂ ਮਤਲਬ ਚੱਲਦਾ, ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਚੀਜ਼ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਵੀ ਮਿਲਦੀ ਹੈ, ਲੋਕ ਵੀ ਬੜੇ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਕਰਦੇ ਹੋਣਗੇ। ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਮੈਮ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਠੀਕ ਹੋ? ਮੈਂ ਠੀਕ ਹਾਂ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਠੀਕ ਹੋ? ਪਹਿਲਾਂ ਦੱਸਦਾ, ਮੈਮ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਕਿਰਨਦੀਪ,
बहुत सोहनिया पिक्चर्स क्लिक करते हैं। मैं पहला तो मैं पूछना चाहवाँगी इन सोहनिया फोटो खिंचते हो तुम, शौक किमें पिया? शौक मैं लगता जी मेरे अंदर ही सीगा पहला, बस कई बार तुसी रियलाइज़ नहीं कर पाते उस चीज़ को कि तुहाडे च टैलेंट हैगा। तो जदों मैं फोटोग्राफी स्टार्ट करनी शुरू करती है ना, तो मैनू हल्लाशेरी बड़ी मिली, तो मैं लग्या कि यार कुछ तो होएगा जो सारे इन्ना एप्रीशिएट कर रहे हैं ना। फिर मैं बहुत सीरीयसली लिया, दो मैं बीटेक कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग की है, तो इंजीनियरिंग तो फोटोग्राफी का कोई मेल नहीं है, है ना, बिल्कुल डिफरेंट फील्ड्स ने। ते पर क्रिएटिव फील्ड च होण दा मैनू बहुत अच्छा लगता है इस चीज़ का कि मैं लिमिटलैस हाँ, है ना। मैं फिर भी शुरुआत किमें हुई, जिमें कह सकते कदों कैमरा पहली बार फड़िया सीगा फिर? पहला तो जी मैं ना मोबाइल फोन पर पिक्चर्स खिंचदी हुंदी सीगी, तो उन्हें ही उहदे ते एडिट करना, है ना। फिर हौली हौली जदों कैमरा हाथ लग्या, मेरे ब्रदर ने दिवाली दे ऑफर ते लिया सीगा कैमरा, हाँ जी किट लेंसेस सीगे उहदे नाल। हुण जिहड़े फोटोग्राफी करदे उन्हां नूं तां पता होएगा 1855 ते 55-250 बहुत बेसिक लेंसेस ने, तो जिहदे नाल पिक्चर्स उदां दी नहीं आउंदी जिदां दी तुसीं देख के फोटोग्राफी चूज़ करते हो। बट मैं उसनूं अपने आप नूं चैलेंज दिता कि मैं इस दे विच्चों ही ब्यूटीफुल पिक्चर्स कढ़नी है ना। तो वह होया भी इदा ही कि जो तुम किसी चीज़ को धार लें बारे पढ़ते हो, वो बारे सीखते हो, तो तुम किसी भी इक्विपमेंट नाल कर सकते हो क्योंकि तुहाडी अखां सब तो वड्डा कैमरा है। कहते हैं कि हमें यही चीज़ पहले अगे अगला सवाल यही सीगा, कहते हैं कि जिदा ना फोटो खिंचने वाला पिछे जरूर होंगे पर वो दिखाना कि जा रहे हो पिक्चर्स राही दिखा देता कि आ मेरा नज़रिया वा तुसी देखो। बिल्कुल, मैं बड़ा इस चीज़ को मानती हाँ डीपली कि थोड़े पिक्चर्स जो थोड़ा आपका अंश होंगे, एक तुसी जिदा दे आप हो ना थोड़ी पिक्चर्स जो वो वाइब्स आती हैं, ठीक है। अगर तुसी आप बहुत स्पिरिचुअल परसन हो तो थोड़ी जिहड़ी फोटोग्राफी वो बहुत सूदिंग होएगी। सो वो चीज़ मैनू लगता है कि तुसी थोड़ी पर्सनैलिटी रिफलैक्ट करती है थोड़ी पिक्चर्स दे विच, हाँ जी। लोग पसंद करते हैं पर्सनैलिटी नू? जी जी मैं बहुत ज़्यादा, मैनू लगता मेरे काम को बाद च पसंद किया जाता, मैनू मेरी नेचर वास्ते या जो मैं उन्होंने कंफर्टेबल फील करानी, उन्होंने स्पेस दिनी हाँ वास्ते मैं ज़्यादा पसंद किया जाता है। काम तो इदा की चीज़ है जी, यदि कोई लिमिट नहीं है, मैं अज जिदा का काम कर रही हूँ कल मैं इस तो बेहतर करने की कोशिश करूँगी, ये तो एक लाइफ लोंग प्रोसैस है ना, सीखते रहना वधिया काम करते रहना। पर एक है कि तुसी अपने आप च एक ह्यूमैलिटी है ना, एक तुसी निम्रता रखते हो, हम्बलनैस रखते हो, वो चीज़ बहुत जरूरी है डाउन टू अर्थ रहना, वो नाल तुहाडा क्राफ्ट फिर कदे बॉदर नहीं हुंदा जी। जे आप गल करिए जो तुम क्या, मैं कहनी बोलचाल बहुत ज़्यादा जरूरी होंगी है, बंदे दे बोलन दा ढंग किहो जिहा उदा दा ही है ना, लोग भी पसंद करते हैं। फिर किहड़ा ऐसा भाणा वरत्या सी, कोई ऐसी स्टोरी होवे जो तुहानूं कहा गया कि मैनूं बहुत चंगा लगा तुहाडे नाल मिलके? हाँ जी ज़रूर, मैं एक चीज़ का बहुत जिक्र करती हूँ कि एक कपल ना जो लाइफ च कई बार ये होंगे कि वो पहली बार शूट करा रहा होंगे तो एक नर्वसनैस भी होंगी है। आप भी अगर अपना कदे शूट कराइए अपन समझ ही नहीं आता हाथ कितने रखिए पैर किमें रखिए, है ना। तो वो चीज़ एक फोटोग्राफर ने उन्होंने कंफर्टेबल फील कराना होंगे। तो एक बार की होया सीगा, कोई कपल सीगे मेरे रह चुके ने क्लाइंट, तो वो फस्ट टाइम मिले शूट पर, अरेंज मैरिज सी उन्होंने, तो मैम ने शूट तो बाद मैनू पर्सनली क्या कहें, किरण आई लिटरली फेल्ट इन लव विद हिम ड्यूरिंग द शूट। सो मैनू वो चीज़ बड़ी टच की है ना, कि तुहाडे च ये चीज़ एक हुनर ही कह लो, है ना, कि तुसी उन्होंने इन्ना कंफर्टेबल फील कराया, यो स्पेस दिती कि वो एक दूजे ने इन्ना वधिया जैलप किए। अदरवाइज शूट का ही प्रैशर इन्ना हुंदा कि असी सब कुछ वधिया कर रहे हैं कि नहीं, बट मैनू बड़ी खुशी मिली, वो मेरे लिए एक बेस्ट रिव्यू कह सकते हैं, है ना जी। जिवें मैम देखिया कि तुसी घर दे विच जिद्दां तुसी मैरिड हो, फिर ब्याह तो पहला ही ये चीज़ दा शुरुआत, जिवें तुसी कहा पढ़ाई तो कोई होर सीगी, तो किद्दां किद्दां शुरुआत हुई, घरदियां दा किन्ना सपोर्ट रहा, बाद चो हसबैंड दा किन्ना करिया फिर? जी जी तुसी बड़ा वधिया सवाल पूछिया, क्योंकि मैनूं ऐ लगता कि जिन्ना लोगों ने मैनू पुश किया इस आउण वास्ते, या एक मैनू हमेशा तो उदों सपोर्ट किया जो मैं कुछ भी नहीं सी, है ना, जो मेरा काम की शुरुआत सी, तो मैं उन्हों का देना कदे नहीं दे सकती। उस मेरी फैमिली का बहुत वड्डा रोल है ना, मेरे मम्मा का, मेरे फादर साहब तो चलो मेरे 2009 च गुजर गए सी, बट उस तो पहला उन्होंने मैं बहुत सपोर्ट किया हर चीज़, मैं खेडना चाहिए मैं खेलन चो किया, मतलब मैं क्रिकेट खेड चुकी नैशनल लैवल पर,
ते हाँ जी ते मैनू लगता मेरे मदर का बहुत सपोर्ट रहा, उन्होंने बहुत सारिया गल्लां सोसाइटी दियाँ है ना उस टाइम ते, क्योंकि मैं अकैडमिकली स्ट्रोंग सी तो उन्होंने मेरे तक कभी पहुँचन नहीं दिती। जो लोगों ने यह कहा कि तुसी किधर भेजता, ये की करन लग गई किरण, कईयों यही नहीं समझ आता कई बार कि ये बिजनेस च भी बहुत पैसा है या इस बिजनेस च भी तुसी बहुत नाम कमा सकते हो अगर तुसी अच्छा काम कर रहे हो। पर मेरी फैमिली ने हमेशा मैनू सपोर्ट किया कि इन्हें जो करना है करे, है ना। तो मैनू लगता है कल्ला बंदा कुछ नहीं कर सकता, वो पिछे खड़न वाले बहुत होंगे है। फिर जितों तक तुसी गल की मेरे हसबेंड की, मेरे मम्मा ना बड़ा डरते होंगे सके कि इन्हें फोटोग्राफी चूज़ तो कर ली है ना, क्योंकि सोसाइटी ने कहना रिश्ते दी। तो मैं मम्मा नू हमेशा ही कहना, मैं क्या मम्मा कि अगर मेरे लिए कुछ वड्डा चूज़ किया ना रब ने सोचा होया तो मैनू पार्टनर भी उदा दे ही मिलेगा। तो कुदरती है मेरी लाइफ च आए है ना, सतनाम सिंह मेरे हसबेंड का नाम है, साड़ी फील्ड तो ही बिलोंग करते हैं, बहुत नामी फोटोग्राफर भी ने डायरैक्टर भी ने। तो उन्होंने आने नाल मैनू एक होर पुश मिलिया, मेरी करियर नू भी मेरी लाइफ नू भी एक मीनिंग मिलिया है ना, क्योंकि उन्होंने मैनू सुपने वड्डे देखने सिखाए कि किवें सोचते है। तो उस तो बाद मेरी जिहड़ी फैमिली है न्यू फैमिली है वह भी बहुत सपोर्टिव ने, वह भी बड़ा खुश होंदे ने जदों मैं दसदी हाँ मैं किसी वर्कशॉप पर चली हाँ, मैं वर्कशॉप दे रही हाँ ते या मैनू आ नवी मेरी लाइफ च उपलब्धि हुई है। तो बड़ा सा टाइम दिता है तुसी, किन्ने फोन किए थानू कि मैम आ जाइए आ जाइए आ जाइए। हाँ जी, रुझेवा चलता रहिंदा ही, मैं कहनी परमात्मा का बहुत शुक्र है रुझेवा इदा ही बनया रवे, क्योंकि बिजी लाइफ वर्गी लाइफ कोई नहीं है, करोना ने अपन सिखाता जी। मैम जो जाने किमें लगता, जिदा हम आप देखते घट ही कुड़ियाँ होंगे ने इस लाइन के, जो जाने लोग देखते हो, लोग मतलब लोग थानू वेखते ने, तुहानू अलग हुंदा है ना लोग मैनू ही वेख रहे हैं कि मैं फोटो खिंच रही हूँ, किवें दा लगदा है? बड़ा वैसे सही गल है थोड़ी कि बहुत ज़्यादा टेंशन मिलती है, क्योंकि फीमेल फोटोग्राफर होन करके साड़ी लाइन च ना गर्ल्स बहुत घट ने, तो मैं चाहनी हाँ कि लाइन गर्ल्स नॉर्मल हो जाए, ये चीज़ है ना कि इदा बड़ी क्यूरियोसिटी नाल ना देखना पवे। तो कई बुजुर्गों ने बड़ा एप्रीशिएट भी करना है ना कि बच्चे, एक मैनू याद है मैं किसी वैडिंग नू कवर करन गई सी, तो सर ने मैनू देखिया, मतलब बुजुर्ग सीगे कोई, तो उन्होंने मैनू बाद च पर्सनली आके गया जो मैं खाना खा रही थी, वो कहते कि सिर ते हाथ रख के आशीर्वाद देके कि बेटे मैनू बड़ी खुशी हुई तुहानू देख के कि जिन्ने पैशन नाल जिन्नी तुसी तरीके नाल काम करदे हो तो पता लगता कि थोड़ा काम बहुत वधिया होगा, है ना। तो वह चीज़ मेरे लिए बहुत वड्डी सी कि बजुर्गों का आशीर्वाद मिलना। दूजे पासे कई बड़े हैरानी ना देखने वाले भी होंगे ने बजुर्ग, है ना, जिन्होंने कभी देखे ही नहीं होंगे नैचुरली, उन्हों का भी कसूर नहीं, वह उन्होंने चीज़ नवी है, तो हर तरह के लोग मिलते ने जी। जिदा शुरुआत किवें हुई, शूट मिलने शुरू किदा हुए, पहला कभी औखा लग्या? मैनू लगता जी मैं ब्लैसड हाँ कि मैं बहुत ज़्यादा चैलेंजेस फेस नहीं करने पे, उदा एक रीज़न मैं ये भी लगता मैं तैयार सी, मैं हर चैलेंज नू लैण लई तैयार सी, मैं उन्हूं बहुत पॉजिटिवली देखिया। सैटबैक्स भी आते हैं थोड़े करियर च भी लाइफ च भी, बट तुसी उन्हूं उहदे लई थोड़ा किदां दा नज़रिया है, तुसी उन्हूं ओवरकम किवें करदे हो, ये बहुत वड्डी चीज़ है। तो जो शुरुआत हुई उदों शूट्स मेरे पहले क्लाइंट रह चुके ने दुपिंदर मैम, तो उन्होंने मैनू बड़ा मोटीवेट किया, कह लो उन्होंने उस वेले साथ दिता जदों मेरे को पोर्टफोलियो भी नहीं सी दिखाने, है ना, उन्होंने उदों ट्रस्ट दिखाया मैनू, मोनेटरली भी किया एप्रीशिएट, हाँ जी मैनू फीस दिती बकायदा जो मेरी बनती सी, यूजली ये चीज़ नहीं होंदी है ना, फ्री ऑफ कॉस्ट हर बंदा एक्सपैक्ट करता है, बट उन्होंने बहुत मान रखा मेरा, है ना, तो मैनू उस चीज़ का बहुत, मैं कह लो देना नहीं दे सकती कदे भी। हाँ मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि मैनू जिन्हें जिन्हें पहली बार सपोर्ट किया ना मैं हमेशा याद रखा, ताकि उसका जिक्र भी करा, जिक्र करन दा रीज़न ये है कि कल नू एक नवे टैलेंट ते जदों कोई सोचे तो उन्हूं सपोर्ट करे कि कल नू ये बंदा भी मैनू एप्रीशिएट करूगा ते याद रखूगा। बहुत वधिया, चंगा लग रहा, मतलब बड़ा मज़ा आ रहा गल्लां सुन सुन के ना, जिवें एक तो मैं तुहानूं पहलां ये भी कहना चाहवांगी दर्शको मैम की आवाज़ ही बड़ी सोहनी है, फोन पर भी गल करते सी बड़ा मज़ा आता सी गल सुन के। तो अच्छा मैम जी गल करिए, जिदा हुण तुसीं जाने हो इन्ने लोगों च विचरदे हो, कोई कुछ नैगेटिव कदे देखण नूं मिलिया होवे? नैगेटिव तो मैम मैं नहीं कहूँगी, आई फील ब्लैसड कि जिथे मैनू कदे नैगेटिविटी फील भी हुई है, मैं शुरू तो ही मैं उन्हूं अपने आप तो दूर कर लैनी हूँ, है ना, या मैनू कई बार हुंदा मैं फोन कॉल्स नू बहुत सही तरीके ना जज करती हाँ कि अगर मैनू किते लगे कि ये पर्सन नू गल करन दा तरीका नहीं है, या ये अगे जाके मैनू रिस्पैक्ट वो नहीं मिलेगी जो मैं डिजर्व करती हाँ या जो मैं एक्सपैक्ट करती हाँ आपके क्लाइंट्स तो, कि वो साडा बॉन्ड ही नहीं बन पाना, क्योंकि मेरे लिए
सिर्फ पैसा नहीं सब कुछ, मैं काम अपने शौक ले करती हाँ, है ना। तो जे वो चीज़ मैं लगता कि नहीं मिलेगी तो मैं उन्होंने पहला ही अवॉइड करती हाँ। लाइक आई से कि आई एम बिजी या जिमें भी मैं जो भी वाइब्स आदि उधरों मैं उस अकॉर्डिंगली रिस्पोंड करती हाँ। तो उदा का मेरे न टचवुड हजे तक कुछ नहीं होया जी। शूट्स किना किना नाल कर चुके हो, पता लगे कि सैलीब्रिटीज़ नाल भी कर चुके हो, किना किना ना किता फिर इन्ने छोटे दौरान मतलब इन्ने छोटे स्पैन च भी मतलब मैनू मौका मिलिया वड्डी शख्सियतां नाल काम करन दा, ते मेरे लिए बहुत वड्डी गल है ये। जिवें कि काका सर अपने नामी सिंगर ने पंजाब दे, शिप्रा गोयल मैम हो गए, निशा बानो मैम हो गए, गुरनाम भुल्लर जी, तो हूँ साडे नैक्सट जिहड़े शूट्स ने वो भी लाइंड अप ने, वो मैं सरप्राइज़ रखना चाहनी हाँ सैलीब्रिटीज़ नाल, ते बहुत कुछ प्लान कर रहे हैं, ते डेफिनेटली कुछ नया देखने मिलेगा तुहानू। फेवरेट फोटोग्राफर कौन है फिर? मैं ना जी ज़्यादा इंटरनेशनल फोटोग्राफर्स नू फॉलो करना पसंद करती हाँ। इत्थे भी बहुत वधिया फोटोग्राफर्स ने, बट मैनू मेरा जो एम है ना, जो मैं अचीव करना चाहनी हाँ लाइफ च, तो उत्थे मैनू लारा जेड हैगे ने, वो फोटोग्राफर बहुत लाइन च हुंदे, वैसे ज़्यादा उन्होंने पता होएगा हुंदा हाँ जी। तो एनी लिबोविट्स ने बहुत वधिया उन्हों का भी काम है, तो ये वो शख्सियतें ने जिहड़े इस एज च आ के भी है ना इन्ना नाम कमा चुके ने। हुण जिवें एनी लिबोविट्स मैम का नाम मैं लिया, वो हुण अराउंड मेरे ख्याल नाल 70+ होणगे, स्टिल शी इज़ डूइंग फोटोग्राफी। तो वो पैशन रखना इन्ने साल तक है ना, वो बहुत वड्डी गल है। लारा जेड का जिवें मैं नाम दस्या, शी मस्ट बी अराउंड 30-32 एंड शी हैव अचीव सो मच, उन्होंने इन्ना कुछ अचीव किया जिंदगी दे विच, वो भी बहुत सीखने वाली चीज़ है। अच्छा मैम, किवें दी फोटोग्राफी करना पसंद है? जिवें बहुत सारिया ने है ना बेबीज़ दियाँ, किवें दियाँ तुहानू पसंद है कि जिथे बस जी लग जाता है? मैं मैनू लगता जी जिवें मैं ना पोर्ट्रेट्स करना बहुत पसंद करती हाँ, मेनली ब्राइडल पोर्ट्रेट्स। एक तो मैं हूँ खुद ब्राइड रह चुकी हूँ, मैनू पता एक ब्राइड किन्नी छोटी छोटी चीज़ च जाते है ना, बरीकियाँ च हर चीज़ नू तैयार करते हैं, तो मैमरीज जिहड़ियां उन्हां दी कैप्चर करते होंगे ना, जिद्दां ही मतलब दिख गया वो वधिया चल रहा है। बिल्कुल, वो इमोशंस मैं फील कर सकती हाँ कि वो किस भावनावान ना उन्होंने तैयार की है, तो वह कैप्चर परफेक्टली होनी जरूरी है ना। कई बार वो चीज़ निगलैक्ट हो जाती है, तो हूँ मैं उन्होंने बहुत डिफरेंटली देखती हाँ। दूसरी चीज़ मैनू जिमें मैनू ना लिविंग बीइंग्स ना काम करना ज़्यादा पसंद है। मैं प्रोडक्ट फोटोग्राफी सब कुछ करके देखिया, प्रोडक्ट, वाइल्ड लाइफ, लैंडस्केप्स, बट मैनू जो मज़ा आता है एक कम्यूनीकेशन जिते हो बैक एंड फोर्थ है ना, उन्होंने आइडियाज़ हो, मेरे आइडियाज़ हो, असी कलैक्टिवली एक चीज़ तैयार करिए, टीम एफर्ट हो, काम कर मैं मज़ा आता पोर्ट्रेट्स कर। म्यूजिक लाइन च कंपोजिशन जरूर सुनिया वर्ड है ना, पर इन्दे विच भी कंपोजिशन होंदी है, मैं कहूँगी जरूर जिक्र करो उनका जी। मैम हुण जिवें तुसी कि अगर टैक्निकली गल करिए, फोटोग्राफी दे विच बहुत सारे रूल्स होंदे ने, कंपोजिशन रूल्स भी होंदे ने, इहदे विच गाइड्स होंदे ने, जिवें रूल ऑफ थर्ड्स हो गया, सिमेट्री हो गया है ना, बहुत सारे इदां दे रूल्स होंदे ने, लीडिंग लाइनस हो गया, कलर थ्यूरी हो गया। सो ये सारी चीज़ां इसलिए जरूरी ने क्योंकि एक तर्ज कह लो है ना, सपोज करो वो तर्ज तां किसी दे करना नू सूदिंग लगेगी अगर वो बहुत सही तरीके नाल बनी हुई है, रूल्स फॉलो करके, रागा नू फॉलो करके बनी हुई है। इसे तरीके फोटोग्राफी है, जे वो वधिया तरीके नाल रूल्स फॉलो करके बनी हुई है तो वो एक देखण वाले दी अखां नू बहुत अच्छी लगेगी, उहदी अखां ठहर जाणगियां उस चीज़ नू देखण लई। अदरवाइज़ की हुंदा, कहिंदे है कि एक अच्छी फोटोग्राफ अच्छी फोटोग्राफ उहनू मन्निया जांदा है जो एक व्यूअर नू 2 सैकेंड्स लई रोक ले, देखने लिए मजबूर कर दे जी। अच्छा मैम, जो गल करिए तो हड्डे वर्गिया होर भी बहुत सारिया कुड़ियाँ होनगियाँ, जिमें मैं स्टार्टिंग जिक्र किया कि करना चाहदियाँ ने पर कोई वजह वै या पैसा लगा सकते आप या रिश्तेदार मना करना सोसाइटी नू लैके, तो जे कल मैं कहनी हूँ थोड़ा नंबर भी बिच देवे, जे कल कोई तुम्हें कंटैक्ट करता किस तरह की मदद जी उन्होंने कर सकते हो या सिखाने हो तुम फोटोग्राफी भी? जी मैम, मैम मैं क्लासेस भी दिनी हूँ फोटोग्राफी दी, तो जे अगर कोई वो फीस नू नहीं भी वो कर पाँगा तो मेरा लर्न विद किरण की फोटोग्राफी नाम तो यूट्यूब चैनल भी है, उससे मैं जिन्ना कॉन्ट्रीब्यूट कर सकती हूँ आपकी कम्यूनिटी मैं जरूर करती हाँ। सो तुम्हें फॉलो कर सकते हो, सबसक्राइब कर सकते हो, तो वो तो बैक टू बैक कॉन्टेंट मिलता रहा जी। मैम अपना नंबर जरूर बोल दो, तो अपना टाइम भी दस दी क्योंकि फोन कॉल्स बहुत आने वाली ने। मैम मेरा 9463128 36 नंबर है,
जी 9463321836 नंबर है। तो मैनू ईमेल भी किया जा सकता है inbox@kirandeepphotography.com ते बाकी मेरा इंस्टाग्राम चैनल हैगा kirandeep_photography उत्ते तुसी मैनू DM कर सकते हो। ज़्यादा बैटर वे DM करोगे तो मैनू ज़्यादा अच्छा लगेगा क्योंकि फोन कॉल्स काम के दौरान बिजी होंगे नहीं रख पाते कई बार जी। जाते जाते इजाजत भी लेनी है, कोई ऐसा मैसेज जेडे फोटोग्राफर ने कुछ तुसी फील किया इस लाइन दे विच कोई आना चाहता या शौक पैदा हो रहा जिदा की कहना चाहोगे उन्होंने? मैं ये कहूँगी यूजली मैनू DM जेडे आते ना ये कहें कि फैमिली सपोर्ट नहीं कर पा रहे, तो मैनू लगता कि जे थोड़ी अखा दे विच उन्होंने वो चीज़ दिखेगी ना वो जनून वो पैशन दिखेगा तो उससे तुसी डटे रहोगे तो वो चीज़ उन्होंने कदे ना कदे दिख जाएगी। तो मैं लगता लगे रहना चाहिए अपने आप को मोटिवेटेड रखना चाहिए, डीमोरलाइज नहीं होना चाहिए। अगर कोई अज सपोर्ट नहीं कर रहा तो अगर तुम उस चीज़ से टिके रहोगे वो बारे सीखते रहोगे पढ़ते रहोगे कल अगला जरूर उस चीज़ को। हूँ मैं एक तुम जिक्र करना चाहनी हाँ, तुम जिमें फैमिली सपोर्ट की गल करी सी, मेरे मम्मा ने जिमें मेरे तक कई गल् नहीं आन दतिया सोसायटी दियाँ है ना, किसी ने कुछ कहा भी, पर अज वो टाइम है कि उन्होंने बच्चों वास्ते वो मम्मा अप्रोच करते हैं कि किरण नाल कह दो कि वह उन्होंने काम सिखा दूगी। सो वो चीज़ मेरे लिए बहुत वड्डी गल आ, प्लस मेरे मदर लिए एक बहुत प्राउड मूवमेंट हो जाता है कि कल नू सपोर्ट नहीं कर रहे सीगे है ना सोसाइटी वाले तो अज वो उन्होंने एक इंस्पीरेशन है जी। बहुत चंगा लगा, गल्लां तो मुकड़िया नहीं पर टाइम भी देखना है, बहुत चंगा लग्या। मैं कहनी अगे भी इदा ही तुहानू शूट्स मिलते रहन ते इदा ही बिजी रहो फोन कॉल्स जिदा तुसीं गलबात कीती सी। ਕਿੰਨੀਆਂ ਕਾਲਸ ਕੀਤੀਆਂ ਵੈਸੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੰਨੀਆਂ ਹੀ ਕੀਤੀਆਂ ਨਾ, ਕਿੰਨੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਡਿਲੇ ਹੁੰਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਪਾ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਜੀ। ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਦਰਸ਼ਕੋ, ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਦਿਓ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਬੱਚੇ ਕੁੜੀਆਂ ਮੁੰਡੇ ਵੀ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਜੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋਣ ਈਮੇਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾਂ ਫਿਰ ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ 'ਤੇ ਵੀ DM ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਸਾਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਮੈਮ ਦੇ ਦੇਣਗੇ। ਮੈਮ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਫੋਲੋ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੋ ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ ਯੂਟਿਊਬ 'ਤੇ, ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਮ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਚੈਨਲ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ, ਜਿੰਨੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਤੁਸੀਂ ਫ੍ਰੀ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਦਿਓ ਤਾਂ ਕਿ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਉਹ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਉਹ ਮਿਲ ਸਕੇ। ਬਣੇ ਰਹੋ ਪੰਜਾਬ ਨਿਊਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ, ਧੰਨਵਾਦ।